ऐसा किसी के गाड़ी में नहीं बैठना चाहिए। पूरा वीडियो देखिएगा आपने, देखते चलिए रहिएगा। मैडम, आपने कैब बुक की थी? ए चल निकल, कोई कैब बुक नहीं की, चल निकल, चल अबे, चल। तुम्हें पता है क्या, मैडम ने कैब बुक की थी? मैडम देखना की थी क्या या नहीं? करता है गाड़ी वाले भाई। आ जाइए बैठिए। लगता है बच गया थैंक यार। यू सो मच भैया, आपने मेरी जान नहीं। बचाई। अगर आप नहीं आते तो पता नहीं मेरे साथ क्या हो जाता। अरे कोई बात नहीं। अच्छा वैसे आप एक कॉल कर सकती हैं हाँ हाँ, क्यों नहीं, किसको लगाना है? अपने बाप को? क्यों? ये अपने ले। बाप को कॉल कर और बोल मैं किडनैप हुई हूँ। हो गया।